तुरई, फली, दाल, चावल, सलाद। सुन के मुंह में पानी आया? आएगा भी कैसे, मुंह में पानी आता है स्पाइसी कोरियन चिकन, सदर्न चिकन पॉपकॉर्न और जबरदस्त तंदूरी चिकन सुन के, देख के और खा के। तो अब बाकी सब छोड़ो, क्रेजी कबाब कंपनी से ऑर्डर करो या फिर स्विगी करो, जोमैटो करो, कुछ भी करो, पर कुछ क्रेजी करो विद क्रेजी कबाब कंपनी। ये रील खत्म, अब ऑर्डर करो और बाकी रील स्क्रॉल करते रहो दिन भर। Order from Zomato and Swiggy.